हाय गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं कफ कोल्ड में पिए जाने वाला काढ़ा, जिससे कि हमारी कफ पर भी असर होता है और कोल्ड लगने भी कम हो जाती है। तो आइए आज हम आपको यह एक काढ़ा बनाना सिखाएंगे। यह बहुत ही लाभदायक काढ़ा है। इसे दिन एक सुबह और एक शाम में पिए, ये बहुत ही आरामदायक है। तो आप इसके लिए अदरक के टुकड़े लीजिए, पहले उन्हें अपनी उखल मुसल में कूट लीजिए और फिर आप इसमें दाख डालें, क्योंकि काढ़े के अंदर मीठा यानी कि जो शुगर होता है वो नहीं डालते हम, उसकी थोड़ा हम दाख डाल देंगे ताकि हमारी जो काढ़ा है वो बहुत ही अच्छा बने, स्वस्थ और बढ़िया बने। तो अब आप इसे कूटने के बाद आप इसमें जब आपकी अच्छी तरह से कूट जाए तो आप इसमें 1-2 इलायची डालें और इसे भी कूट लें। इस तरह से आप इसे भी कूट लें। इसे भी कूटे, फिर लौंग डालें, लौंग को भी कूट लें। इसमें थोड़ा दालचीनी का पत्ता, दालचीनी की डंडी भी डाल दें ताकि उसे भी आप कूट लें। जब आपका ये सारा तैयार हो जाए, आप इसमें थोड़ी सी काली मिर्ची डालें। थोड़ी सी काली मिर्ची डालकर उन्हें भी अच्छी तरह से कूट लें, क्योंकि काली मिर्ची हमेशा हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छी होती है, स्वादिष्ट होती है और बहुत से हमारे शरीर में फ़ायदे भी करती है। तो इस तरह से आप अपना जो पेस्ट है काढ़े का वो तैयार करें। ये देखिए, अब आप आधा ग्लास एक पतीले में पानी डालें और उसे अच्छी तरह से उबाल लें। ये देखिए, उबाल लें। उबाल कर आप इसमें जब यह पानी अच्छा सा गर्म हो जाए तब आप इसमें अपना जो पेस्ट है वो इसमें डालें, ताकि आपका जो काढ़ा है बढ़िया बने, लाभकारी बने। ये देखिए, इसके अंदर डालें। अब इसे अच्छी तरह से उबाल लें। अब इस पानी को काढ़े के अंदर डाल दे, इस पानी के अंदर पेस्ट को डाल दें और फिर आप इसे तब तक उबालें जब तक यह आधा न रह जाए, और साथ में थोड़ी सी हल्दी पाउडर भी इसमें डाल दें। अब देखिए, जब उस पानी की क्वांटिटी जितनी हमने ली थी उसकी आधी न रह जाए तब तक आप इसे उबालिए। और ये देखिए, हमारा जो कोल्ड और कफ का काढ़ा है बनकर तैयार हो गया है। यह एक दवाई है एक किस्म की। बहुत से लोग कोल्ड और कफ में दवाई लेना पसंद नहीं करते, तो ये 2 बार प्लीज़ काढ़ा ले। अगर हमारी काढ़ा बनाने की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करें।